लेनोवो का थिंकपैड E14 Zen 4 लैपटॉप है। 8 GB रैम अपग्रेड करनी है इसके अंदर, उससे पहले डिस्प्ले देख लेते हैं। डिस्प्ले आ रहा है बिल्कुल। एक स्क्रू ड्राइवर ले लेना है अपने को, पीछे के सारे स्क्रू खोल लेंगे। पहले यहाँ से खोलते हैं। चेक कर लेना, सारे स्क्रू खुल चुके हैं। खोलने के बाद हल्का सा ओपन करके इसको ब्लेड की मदद से यहाँ से खोल लेंगे। सिलाई देने का टाइम लगा रहे हैं, व्हाट्सअप करने का कोई सिलाई की भी जब कर रही है तो जो नहीं घंटा सीखो यहाँ से भी अब खोल लूँगा। इसको ज़रा सा ऊपर खींचना है क्योंकि ये चिपका हुआ आता है बॉक्स, कंपनी लैपटॉप पैक है ना, तो आपको यहाँ से हल्का हल्का पकड़ के हल्के हाथ से ऊपर खींच लेना है, ठीक है। उसके बाद पैनल को कर देंगे साइड में। सबसे पहले आपको कुछ भी छेड़ने से पहले ना बैटरी का कनेक्शन निकाल लेना है। इसको अपनी तरफ घुमा लेंगे, बहुत आराम से अपने हाथों से, किसी लोहे की चीज़ से मत निकालना। बैटरी ऐसे निकल जाएगी। उसके बाद इसके अंदर ये हीट सिंक, मतलब रैम है, रैम के लिए ऑप्शन है इसके अंदर। इसको यहाँ से स्क्रू खोल लेंगे आप, इससे नहीं खुलता तो आपको कोई दूसरा मिलेगा। ध्यान से कहीं भी टच नहीं हो बोर्ड के अंदर, नहीं तो दिक्कत आ जाएगी। साइड में कर लेना है इसको ध्यान से आपको ऊपर कर लेना है, ठीक है। हल्के हाथ से इसको ऐसे निकालेंगे, आ जाएगा। ये 8 GB आपकी ऑन बोर्ड रैम है। इधर अपना एक स्लॉट खाली है इसके अंदर। E14 Zen 4 का लैपटॉप है तो एक स्लॉट खाली है। ये ऑन बोर्ड रैम है, इसको कहते हैं। DDR4 3200 MHz, 8 GB DDR4 3200 MHz। इसको सिंपली आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे स्लॉट मिला के, कोई ज़बरदस्ती नहीं। इनको हल्का सा पुश करके नीचे दबा देंगे, ठीक है। उसके बाद इसको जैसा आपने निकाला था वैसा का वैसा ही लगा देंगे मैच करके।
ध्यान से लगाना है, पूरा आराम से बैठ जाए। उसके बाद वापस से स्क्रू लगा देना इसमें। स्क्रू लगाने के बाद आपको वापस से बैटरी कनेक्शन लगा देना। ध्यान से लगाना, बहुत आराम से। बहुत आराम से लगाना, मैंने पहले से लगा दिया। एक बार इसका डिस्प्ले चेक कर लेते हैं और देख लेते हैं 8 GB हो गया है क्या। थोड़ा लेट डिस्प्ले आता है फर्स्ट टाइम जब अपन रैम अपग्रेड करते हैं तो। डिस्प्ले अपना आ चुका है, देख लेते हैं 16 GB हो चुकी है क्या। ऐप मेन्यू में जाके सेट इन्फॉर्मेशन, ये देख सकते हैं यहाँ पे इंस्टॉल मेमोरी 16 GB आ चुका है। ठीक है, कुछ भी नहीं करना है, इसके बाद अपने को बटन दबा के रखना है। लैपटॉप अपना बंद हो चुका है, कैप फ्लैग पे लाइट देके चेक कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद इसको वापस ऐसा कैसे रख देना। ठीक है, इसका पैनल लेना है, तो इसको बैठा देना अपने को। इससे पहले आपको इसको हल्का सा इधर से खोल लेना है। यहाँ से इसको आपको हल्का हल्का हल्के हाथ से प्रेस कर लेना। ठीक है, यहाँ से भी एक बार आप देख सकते हैं, यहाँ से भी आपको देख लेना है अपने को कि कहीं से भी खुला ना हो। ठीक है, कहीं से भी खुला नहीं होना चाहिए, नहीं तो बाद में दिक्कत आएगी। यहाँ से भी दबा लेंगे, यहाँ से भी प्रेस कर लेंगे। इतना करने के बाद इसको बंद करके यहाँ से भी चेक कर लेंगे कि यहाँ से भी दबा हुआ हो। ठीक है, उसके बाद कुछ नहीं, नॉर्मल अपने स्क्रूस में लगे हुए होते हैं। लाइट चली गई, कोई बात नहीं। काम अपना हो ही गया, पूरा पैक हो गया लैपटॉप। डिस्प्ले देख लेते हैं इसका।
ये कह रहा हूँ डॉक्टर साहब से कब बात हो जिससे वो 10-5 मिनट फुर्सत में होते हो वो टाइम बता दो मेरे को। हाँ 16 GB हो चुका है इंस्टॉल, मेमोरी 16 GB। ठीक है, अच्छा अब इसको वापस से पैक कर देते हैं। अच्छा कल कल आगरा रहेंगे वो। ठीक है साहब 8 बजे कर लूँगा मैं 8 बजे बाद। ठीक होगा ठीक है साहब।